जहर से भी जहरीले होते हैं वो लोग जो विश्वास जीतकर विश्वासघात करते हैं। आजकल लोग रिश्ता तोड़ते नहीं है, बल्कि वो ऐसी सिचुएशन पैदा करते हैं जिसमें हमें मजबूरन खुद रिश्ता तोड़ के जाना पड़ता है, ताकि वो लोगों को बता सके कि वो सही और हम गलत। क्या यार।